उत्तर पश्चिम बंगोपसागर में सृष्टि होइछि एक घूर्णिबलय आसंता 13 अगस्ट रे लघुचाप रे परिणत हेबार संभावना रही। तेबे एने संपूर्ण अपडेट पाई वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु। चैनल को सब्सक्राइब कर आखरे थिबा घंटी चिन्ह को दबाई दियंतु। भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र अनुसार एही घूर्णिबलय उत्तर पश्चिम एवं पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर अंचल में घनीभूत होई लघुचाप क्षेत्र में परिणत हेबो। एहार प्रभाव में आसंता 12 तारिख रु ओडिशा रे वर्षा आरंभ हेबार संभावना रही। एही लघुचाप प्रभाव में राज्य में विभिन्न स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबार आशंका रही। मालकानगिरी और कोरापुट जिला ऑरेंज अलर्ट जारी करा जायछि, जोंठारे प्रबल वर्षा सह 30 ରୁ 40 किलोमीटर प्रति घंटा पवन बहिबार संभावना रही। यह सहित गंजाम, गजपति और नयागढ़ जिला येलो अलर्ट जारी होइछि। लघुचाप जोगु समुद्र अशांत रहिबार संभावना थिबारु मत्स्यजीवी को 12 और 13 अगस्त समुद्र मध्य न जिबा पई पाणीपाग विज्ञान पक्षरु सतर्क करा जायछि। पाणीपाग विभाग पक्षरु सतर्क जारी करा जायछि। एही लघुचापर प्रभाव दक्षिण ओडिशा रे अधिक रहिबो बोली पूर्वानुमान करा जायछि। गत 24 घंटा रे राज्य रे किछि स्थान रे हालुका मध्यम वर्षा रेकर्ड होइछि, जोंठारे खोर्धार चिलिकार सर्वाधिक 90 मीटर वर्षा होइछि। 14 तारिख जाए राज्य में प्रबल वर्षा संभावना हेबा सह अनेक स्थान में हालुकार मध्यम धरण वर्षा सह गंजाम, गजपति और नयागढ़ में प्रबल वर्षा ने येलो वार्निंग जारी करिछि पाणीपाग विभाग। एही सब जिल्ला 30 ରୁ 40 किलोमीटर प्रति घंटा बेगर पवन बहिबार संभावना रही।